ये ट्रक वगैरह सब गाड़ी लगा हुआ है भाई। ये क्या लगता है भाई, ब्लैक स्कॉर्पियो है। उधर भाई लोग हमारे क्रिकेट खेल रहे हैं और इधर लोग योगा वोगा क्रिकेट वगैरह इधर भी चल रहा है, इधर थोड़ा बहुत चल रहा है। तो मैं अपने ऑडियंस को मतलब ख़राब वीडियो देना नहीं चाहता, ठीक है। मैं सोचता हूँ कि वीक में एक वीडियो जाए लेकिन अच्छा वीडियो जाए, मेरा इंटेंशन ये रहता है। राधे राधे मेरे से भैया को फिलहाल मैं चल दिया हूँ अपने ग्राउंड की ओर, ठीक है। और आज इस ग्राउंड में बहुत दिनों के बाद में आ रहा हूँ, मतलब बोले तो 15-20 दिन के बाद आ रहा हूँ मैं। इससे पहले मैंने आपको पिछली ब्लॉग में दिखाया था जो ग्राउंड में मैं वर्कआउट कर रहा था, उसमें मैं फिलहाल शिफ्ट था। और मैं फ़िलहाल इसमें 15-20 दिन के बाद आया हूँ, ठीक है। यहाँ का क्या ग्राउंड क्लियरेंस है मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और ये एक महिंद्रा का शोरूम है, आपको दिखाता हूँ मैं गाड़ियों का रुतबा। ये स्कॉर्पियन वगैरह सब लगा हुआ है इधर, एक ट्रक वगैरह सब गाड़ी लगा हुआ है भाई। ये क्या लगता है भाई, ब्लैक स्कॉर्पियो है। ये बेस मॉडल स्कॉर्पियो का एस मॉडल है। डिफेंडर से लगा था पूरा ये दूर से। मैं थोड़ा सा क्या पूरा ही क्रॉस कर देता हूँ, ठीक है। तो ये अपना जेब्रा क्रॉसिंग है भाई। मैं मजाक कर रहा हूँ भाई, जेब्रा क्रॉसिंग नहीं है। अब मैं रोड के दूसरी ओर शिफ्ट होने वाला हूँ और वीडियो के साथ साथ में अपना आगे का भी व्यू थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, वरना फिर पहुँच जाओगे अक्ल के अखबार में। आवाज़ नहीं आएगा, मैं फिर से बोल देता हूँ कि वीडियो के साथ में आगे का भी ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि अगर ध्यान नहीं दोगे तो आज जल्दी करोगे तो कल के अखबार में आ जाओगे भाई। बाकी बात तो समझदार ही हो। यहाँ पे देखो बारिश जमा हुआ है, बारिश का पानी, ठीक है। 1 मिनट होल्ड करना। फिलहाल ये अप्रैल चल रहा है और देखो कैसा लग रहा है, मतलब पूरी तरह से उजड़ा मतलब लग नहीं रहा है, ठीक ठाक ही लग रहा है, ठीक है। दिसंबर के महीने जब ठंड रहता है ना, उस टाइम थोड़ा सा ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस और थोड़ा सा हरा भरा लगता है, बढ़िया सा लगता है थोड़ा सा। और थोड़े लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं यहाँ से। ये तो अब मैं फ़िलहाल एंटर हो चुका हूँ, मतलब पार्क के अंदर एंटर हो चुका हूँ। अब मैं ग्राउंड जाने वाला हूँ, ठीक है। और आपको ग्राउंड का व्यू भी साथ साथ में दिखाता हूँ, बने रहना वीडियो में। ये ग्राउंड का व्यू है फ़िलहाल, ठीक है। और भाई लोग अच्छे खासे आ चुके हैं, देख रहे हो। कोई क्रिकेट खेल रहा है, कोई क्या खेल रहा है, सब खेले पड़े, मतलब सब लगे पड़े हैं, ठीक है। और भाई पारा कैसा लग रहा है कि भाई कटा सा लग रहा है, मतलब कोई नहीं, 1-1.5 महीने में सब सिंपल हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। सब लोग यहाँ पे कर रहा है। चलो मैं आगे बताता हूँ। तो फिलहाल आज मैं आया था वीडियो शूट के लिए, ठीक है। मेरा मकसद यही था कि इस पार्क में वीडियो शूट करूँगा मैं, लेकिन आज संडे है भाई। और देखो कितना भीड़ है आज। ये ग्राउंड में आप देख सकते हो, मतलब उधर भाई लोग हमारे क्रिकेट खेल रहे हैं और इधर लोग योगा वोगा क्रिकेट वगैरह इधर भी चल रहा है, इधर थोड़ा बहुत चल रहा है। और इशू इसका नहीं है कि भीड़ है, इशू इसका है कि मतलब नॉइज़ आएगा मेरी वीडियो में, क्योंकि मेरे पास माइक नहीं है ना, तो इसी का दिक्कत है। और अगर मैं नॉइज़ वाला वीडियो डालूँ तो बढ़िया लगेगा नहीं, वीडियो थोड़ा ख़राब चला जाएगा। तो मैं थोड़ा बेटर बनाने की कोशिश कर, मतलब वीडियो को बेटर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसके कारण मैं अभी शूट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। शूट अगर मैं कर दूँ तो नॉइज़ आएगा जो वीडियो में बहुत बुरा लगेगा, आपको ही पसंद नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं अपने ऑडियंस को मतलब ख़राब वीडियो देना नहीं चाहता, ठीक है। मैं सोचता हूँ कि अच्छा वीडियो जाए, लेकिन वीक में एक वीडियो जाए लेकिन अच्छा वीडियो जाए, मेरा इंटेंशन ये रहता है। और आसमान देखो भाई, अप्रैल का टाइम चल रहा है भाई, खुला आसमान, मतलब क्लियर वेदर दिख रहा है पूरा, ठीक है। क्योंकि सुबह ना अभी मतलब क्लियर दिख रहा है, लेकिन सुबह पता नहीं बूंदाबांदी हल्का बारिश हो रहा था। मुझे लगा कि आज मैं जा नहीं पाऊँगा, लेकिन फिर भी मैं आ गया, ठीक है। देखो आसमान पूरा खुला नज़र आएगा, ठीक है। और यहाँ पे फ़िलहाल मैं पुलअप कर रहा था अभी, ठीक है। और वहाँ पे मैं लटकूँगा, 1 हैंड पुलअप करूँगा मैं, ठीक है। वहाँ पे जो अंकल खड़े हैं ना, वहाँ पे वो ट्राइसेप ट्रेन करने वाला नहीं है जो रित्र रोशन करता है, वो मैं करूँगा, ठीक है। इसमें भी पुलअप मार दूँगा, लेकिन थोड़ा जंग टाइप का लगा हुआ ना, तो उसमें थोड़ा हाथ स्लिप होता है, तो मैं उस पर करता हूँ, क्योंकि उस पर थोड़ा ग्रिप बढ़िया बनता है मेरा। तो फिलहाल मैं ट्राइसेप का वर्कआउट कंप्लीट कर चुका हूँ, और वो वर्कआउट ये वाला सा, ठीक है। इसमें ट्राइसेप का अपर जाना पड़ता, मतलब हाफ जाना पड़ता है और हाफ नीचे आना पड़ता है, ठीक है। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि भाई ये सबसे हार्ड है। ट्राइसेप को जो सबसे पीछे और जो पार्ट है ना, सबसे
बैक वाला पार्ट है उस ट्राइसेप्स जो फ्रंट वाला पार्ट है उसमें बहुत ज़्यादा ये मतलब पेन देता है मतलब, ठीक है। और इसमें अगर आप थोड़ा सा ऊपर जाओगे, थोड़ा सा नीचे और मतलब आओगे अपने इसके मुताबिक से ज़्यादा अगर ऊपर नीचे आओगे तो इसमें थोड़ा सा शोल्डर भी इन्वॉल्व हो जाता है, जिससे आपको शोल्डर भी ट्रेन होगा, ठीक है। तो ट्राइसेप का वर्कआउट जो है काफ़ी बेस्ट रहने वाला है। अगर आप लोग ट्राई करो तो ट्राइसेप के साथ तो आपका शोल्डर भी इसमें ट्रेन होने वाला है। लेकिन मैं बताऊँ तो इसमें थोड़ा पेन बहुत ज़्यादा होता है, तो अपने हिसाब से इसको ट्राई करना, ठीक है। फिलहाल आज का वर्कआउट कंप्लीट हो चुका है और एनर्जी बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है, क्योंकि आज मेरा जो स्ट्रेंथ वाला जो ट्रेनिंग था भाई सबसे हार्ड होता संडे के दिन, मतलब संडे के दिन बोल रहा हूँ मैं, DIN, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ लो चुका है और अब मेरी बॉडी बोल रही है कि भाई अब प्रोटीन और क्रिएटिन चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप हालत से ही पता कर सकते हो मेरा बोलने का तरीका बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है, ठीक है। तो अब मैं इस ब्लॉग को एंड कर रहा हूँ, ठीक है। और आज तो वीडियो शूट नहीं कर पाया आपके लिए, मैं कल वीडियो शूट करता हूँ, ठीक है। और बहुत बड़े कंटेंट आने वाला है, ठीक है। मतलब आपके रिलेटेबल वाला ही कंटेंट मैं डालने वाला हूँ, ठीक है। अभी मैं बोल नहीं सकता क्योंकि वीडियो फिर लीक हो जाएगा, फिर वो लोग फिर एक तरह से चीट ही हो जाता है, ठीक है। तो इस ब्लॉग को मैं एंड यहाँ पे करता हूँ, मिलता हूँ फिर मैं मिलता हूँ मैं फिर किसी नेक्स्ट ब्लॉग में किसी नई वीडियो को लेके।